ऐसी लेना ऐसी खाती है पालक के साथ नंदा नंदा और नंदा रोटी ना खाओ पालक के साथ खा लूंगा ऐसी ले खा लो वीडियो बन रही है समझ गया काट रहा तो गाना दीपो सब है मैं तो रोड में खाए थे तो बस रोज रहे देखे यार वीडियो बन रही है दीपक देखे वीडियो बन रही है खावा खावा थोड़ा मजा आ रहा है मैं तो बोला ना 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 हे भगवान कैसे खाया है और कौन तू खा नहीं रहा है तुम्हारे घर तो देखो ना वो कर मिर्च मेरी है खाना मिर्च डाल देंगे नमक है ना मिर्च कोई मेरी ले लेगा बड़ा खराब है कहाँ है वो आता मारी साथ देंगे कैसे रोटी बना रो क्या कर रहे हो आता माजी सटक गली आपके का लग रहा है इधर सटकी रही है रोटी बन रही है जरा सी न खड़े करेगा खा ले तू खा ले खटिया बढ़िया मच्छी पकड़नी करे तू खा ले चावल बनाओ कर लो हैं नहीं सांस लोगे ना बेगा पड़ेगी दवाई यहाँ पे सांस की दबाव ज्यादा दिन के सामने 5 दिन ही पड़ेगा ना है यार 3 दिन आता है गए तीसरा दिन आया दूसरा गंजारी हाँ 3 दिन दूसरा पड़ेगा 3 दिन और रुके ना जा रहे पाऊ देख मैं तो कह रहा है क्या कल 500 तो बता देगा 4 बात बता देगा मैं कल हाँ उधर पापा जो रे वीडियो भाई दत्ती बात बाबू दत्ती पे तो रखा प्लेट डाली जाके आ गई थी और भाजे वो प्लेट वाली भाजे वहाँ पे लोट के खा रहे हो चावल में ले वो गंजारी खा ले मजा आ गया इतना आप दे रहे चावल क्या बाहर दे चल ऐसे बंदर खा लग रहे स्टेशन में चावल जिना खा जिने ओए जिना खा जिने ओए बहुत देर है साफ कर चल